एक घने जंगल के बीच एक नदी बहती थी। उस नदी के किनारे एक बड़ा जामुन का पेड़ था जिस पर एक चालाक और दयालु बंदर रहता था। वह हर दिन मीठे जामुन खाता और खुश रहता था। अगर आप रोज वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल के उसके सब्सक्राइब लाल बटन को दबाएं। इससे आपको इस चैनल की नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अगर आप घंटी के आइकन को भी दबा देंगे तो हर नई वीडियो का अलर्ट आपको तुरंत मिल जाएगा।